ओ भाई, तुम्हारा अंदर तो खतरनाक टैलेंट है। ये टैलेंट कहाँ से आया? एक माथे से इतना बड़ा फ्रिज रख लिया, वाह। वो भी साइकिल के ऊपर चढ़ चढ़ के दिखा रहे लोगों को। पता नहीं ये वीडियो शूट कर रहा है कि घर ले जाने के लिए फ्रिज लेके आया। भाई, आप लोगों के लिए इतना अच्छा अच्छा वीडियो बनाता हो, आप लोग पूरा क्यों नहीं देखते हो? ये देखो, छोटे भाई बड़े भाई को देखो, एक लंबा इंसान को लाया और वीडियो बनाने के लिए एक छोटे इंसान को लाया, दोनों से मुलाकात करवा दिया, फोटो उठा लिया और व्यूज मिलियन में लेता है। और हम लोगों का व्यूज ही नहीं जाता है क्या? हम लोग वीडियो नहीं बनाते भाई? आप लोगों के हंसने के लिए तो वीडियो बनाते हैं। आप लोग क्यों नहीं देखते, क्यों नहीं लाइक करते?